मेरा नाम राशिद अली ख़ान, राशिद बर्ड्स। आप मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। इंशाल्लाह आज आपको मैं अपने घर के कुछ पुरानी नस्लें मेरी कलदुमे कबूतर इंडियन, संभल अपना जूनागढ़ वाले और कलचोचे कबूतरों का शौक़ कराऊंगा इंशाल्लाह ताला। मैं आपको शौक़ कराता हूँ। ये देखें, ये नारे, ये कलदुमा कबूतर है, जूनागढ़ वाले कबूतरों में से है। बहुत बड़े साइज़ के ऊपर है माशाल्लाह। ये देखें, ये देखें, इसके मैंने बच्चे उड़ाए माशाल्लाह, बहुत अच्छे उड़े मेरे बच्चे। ये कबूतर जो है ना, बड़ा नायाब परिंदा है। ये देखें, पर देखें ना इसके, ये मेरा बहुत शौक़ का कबूतर है। इसकी खूबी देखें, दोनों तरफ एक पर काला है, सफ़ेद है इनका, बाकी दुम काली है इसकी। ये पंजे हैं इस कबूतर के, देखें, ये देखें, बड़ा नायाब परिंदा। ये देखें, मैं भी इसकी मादा का आपको, ये देखें, ये मादा है, बड़े नर से मैंने लगाई हुई है। बड़े नायाब कबूतर हैं साइज़ में, बिल्कुल प्योर कलदुमे। देखें इसके पर देखें कितने अच्छे हैं, चौड़ी बगल के कबूतर हैं। ये देखें, मैंने उड़ा भी रहा हूँ मैं इसके बच्चे माशाल्लाह, मेरे पास बहुत अच्छे हुए हैं इनके ना कलदुमे। ये देखें, पूरी दुम काली है इसकी ना। ये देखें, ये कलदुमा कबूतर है, सफ़ेद चोंच के ऊपर, गहरी नीली आँख का कबूतर है। ये पल्ला देखें, इसका पर देखें माशाल्लाह से, इसका देखें बगल कितना चौड़ा है इस कबूतर का। ये देखें, इसका फाइबर कितना पतला है। ये देखें, नीचे से उंगलियां भी इसकी नजर आ रही हैं। और ये देखें, पूरी धुम काली है इस कबूतर की। ये देखें, सब सारे मेरे शौक़ वाले परिंदे। ये देखें माशाल्लाह से, ये देखें कबूतर की खूबसूरती देखें। ये देखें, ये मेरे कलचोचे कबूतर हैं माशाल्लाह से। ये मादा है, बहुत बड़े साइज़ में। अच्छा, इनके अंदर ना हल्के फुल्के फूल आ जाते हैं कबूतरों के ना। इनकी लंगोटें काली होती हैं इन कबूतरों की, ख़ास पहचान है। देखें, काले पंजे, और ये देखें जब पर देखें, इनका इतना अच्छा रिजल्ट है कि क्या बताऊँ, जवाब ही नहीं है इसके। इनमें मैंने एक टेडी क्रॉस किए थे माशाल्लाह, मेरे पास शाम तक उड़ रही है कबूतरी को। ये देखें, नायाब कबूतरी। ये देखें, कलचोची है, लंगोट ली हुई ना। इसकी आँख देखें, बस। ये देखें, ये नारे कलचोचा उसी मादा से लगाया हुआ मैंने। ये देखें, इसका पर देखें कितना अच्छा है माशाल्लाह से। बगलें नहीं कितनी चौड़ी इन कबूतरों की। इन कबूतरों का तो जवाब नहीं उड़ान के अंदर माशाल्लाह से। ये मेरे सारे घर के पट्टे हैं। ये देखें, पंजे देखें कैसे जामनी पंजों का कबूतर है। ये देखें, ये देखें, ये मादा है कलचोची, बहुत बड़े साइज़ की है। इसका पल्ला देखें कितना अच्छा है, अभी कुरीज में है थोड़ा। ये देखें, ये देखें, इनकी बगलें देखें कितनी चौड़ी हैं कबूतर में। ये इसके पंजे हैं माशाल्लाह से। ये कबूतरी है चौड़े से। ये नारे कलचोचा। ये देखें, इस कबूतर का पर है। हाँ, ये देखें, पर देखें कितना नायाब है इसका। ये देखें, ये देखें, इनके ना एक आध फूल आते हैं हल्के फुल्के, लेकिन इनकी लंगोटें काली होती हैं। देखें ना, पंजे देखें कैसे काले नाखून है इसके। ये नारे कलचोचा। ये देखें, ये माशाल्लाह मेरे बेनज़ीर कबूतर हैं, बड़े नायाब परिंदे। अब ये कबूतर हैं भी नहीं, प्योर ओरिजिनल हालत में हैं ये, बिल्कुल रेशम कबूतर। ये देखें, पर देखें इनके, चौड़ी बगलें सबकी चौड़ी है मेरे कबूतरों की ना। ये देखें, देख रहे हैं हम, ये पर देखें इनका कितना अच्छा पर है। ये दुम देखें, बिल्कुल एक पर दुम है। और ये इनके पंजे गहरे जामनी पंजे, इनके यहाँ ऐसे पर आते हैं हल्के हल्के ना। और ये देखें कबूतर, ये कबूतर है जिसकी मादा का शौक़ कराता हूँ आपको। ये मादा है माशाल्लाह से। ये देखें, इसकी आँख देखें, इसकी आँख का नशा ही अलग है इन कबूतरों की। ये देखें, ये इसकी आँख है मादा की। ये देखें, बस बस, ये मादा की आँख है। ये देखें, दूसरी आँख देखें, ये देखें, बस। ये देख रहे हैं आँख, कितनी नायाब आँख है इसकी। और ये इसका पर देखें कितना नायाब है कबूतरी का। इसका 8वां पर देखें, 7वां पर कहाँ आया हुआ। ये देखें, ये पर इसके, ये बड़ा मेरा फेवरेट जुड़ा है माशाल्लाह से। ये पंजे देखें कैसे जामनी पंजों के कबूतर। ये देखें, ये देखें, अभी मैं सबको एक साथ छोड़ के आपको शौक़ कराता हूँ। ये देखें माशाल्लाह से, ये सारे कबूतर हैं मेरे। इसमें कलदुमे हैं, कलचोचे हैं और बेनज़ीर कबूतर हैं।
ये देखिए माशाल्लाह ये शौक है मेरा। ये देखिए आप, इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा। बस आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें, तो इस तरह मैं आपको अपने घर की जो नायाब नस्लें उनका शौक़ कराता रहूँगा इंशाअल्लाह। तो मेरे चैनल राशिद बर्ड्स को आप सब्सक्राइब कीजिएगा। इंशाल्लाह कल कोशिश है कि संडे मार्केट में आपको वीडियो बना के दिखाई जाए, लेकिन कोशिश करेंगे क्योंकि कल पहला रोज़ा है। तो आप दोस्त बस ये है कि जितना सब्सक्राइब और लाइक करेंगे मेरे चैनल को, इंशाल्लाह ताला आपको अच्छी से अच्छी वीडियो देखने को मिलेगी।